एम्बेसी में मैं मौजूद हूं और यहां पर मैं इलेक्शंस कवर करने के लिए आई हूं। अब इलेक्शंस के बारे में आप सोच रहे होंगे कि ये यहां पर इलेक्शंस क्यों हो रहे हैं, तो वो मैं आपको आगे जाके एक्सप्लेन करती हूं। लेकिन बहुत से लोग जो मुझे देख रहे हैं उनकी इन्फॉर्मेशन के लिए मैं बता दूं कि इस साल 40 ममालिक में इंतखाबात होने हैं और उनमें से चंद में इंतखाबात हो गए। मिसाल के तौर पर बांग्लादेश के इंतखाबात हो गए हैं, पाकिस्तान में इंतखाबात हो गए हैं, और आगे इस साल कौन कौन से बड़े ममालिक में इंतखाबात होने हैं तो वो भी मैं आपको बता देती हूँ। यूएस में इंतखाबात होने हैं, यूके में इंतखाबात होने हैं, इंडोनेशिया में इंतखाबात होने हैं। और जब हम इंडोनेशिया की बात करते हैं तो मैं आपको बता दूँ कि मैं एम्बेसी ऑफ द रिपब्लिक ऑफ इंडोनेशिया में मौजूद हूँ, इस्लामाबाद में। इन्फॉर्मेसी डेस्क है ये हमारा, और यहाँ से ये आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी कि किस तरह से आपने वोट करना है, कहाँ जाना है, खाने की जगह कौन सी है। ये पार्क आपको नज़र आ रहा है, यहाँ पे बच्चे खेल रहे हैं। ये मैं आपको बताती चलूँ कि 14 फरवरी को, यानी कि हमारा जो वैलेंटाइंस डे होगा दुनिया में, उस दिन इंडोनेशिया में आम इंतखाबात होंगे। और इनका जो है एक प्रेजिडेंशियल सिस्टम है, 1998 के बाद इंडोनेशिया में बाकायदा तौर पर प्रेजिडेंशियल सिस्टम है और डायरेक्टली इलेक्टेड जो है वो प्रेजिडेंट और वाइस प्रेजिडेंट होते हैं। अब मेरे साथ आप देखेंगे, गुफ्तगू हम करेंगे इलेक्शन कमेटी के मेंबर हरियांतो से, और हरियांतो इज विद मी। अस्सलाम वालेकुम हरियांतो। वालेकुम सलाम। थैंक यू फॉर हैविंग अस हियर। बट फर्स्ट, बिफोर टॉक गोइंग इनटू यू नो इलेक्शंस, आई वांट टू क्लेरिफाई वन थिंग। इज दिस जनरल इलेक्शंस हैपनिंग हियर और इज दिस अ फेस्टिवल गोइंग ऑन एट द एम्बेसी? एक्चुअली नाउडेज इज जनरल इलेक्शन 2024 in for Indonesian people in Pakistan. So we just mix it with the festival. How many areas of Pakistan are people coming here at the Indonesian embassy in Islamabad? Like, and how is it the embassy facilitating them, or yeah, are they coming on their own? Yeah, actually the committee, from the election committee, we facilitated them with the transportation, so they come from all the province. Okay, so Indonesian jo embassy hai Islamabad mein, unka Islamabad mein sabko lane ka ek plan tha, aur yahan par unhone bahut sare log hai, main abhi aapko dikhati bhi hu. Baqaida festival hai, there is food, there is music, there is entertainment for children, aur bada baqaida ek family festival kisam ka mahol hai. Wo jo election ka tanav hota hai, stress, tension, wo yahan pe lag nahi rahi. You guys do not have stress and tension like yeah, we do. Yeah, that's why we will have this is some entertainment to make a people happy. So yahan par aapko tables lagi nazar aa rahi hain, aur ye jo table hai basically voters ko check kar rahe hain. Ab voters ko kis tarah se ye check karenge? Yahan par inka passport check hoga, yahan par inka jo ID card wagaira hai wo check hoga. Jo bhi yahan par awam aayi hui hai vote dalne ke liye, wo candidates ki photos aur wo sari cheeze yahan par lagi hui hai deewar pe, aur yahan se dekh kar ye log faisla karenge. Faisla to khair baral kiya hota hai logon ne, lekin yahan पर वोटर्स के लिए सारी इंफॉर्मेशन है कैंडिडेट्स की। सो हैरी इज हियर विद अस एंड ही इज गोइंग टू एक्सप्लेन टू अस व्हाट दीज चार्ट्स टेल अस, एंड आई फील दैट दीज आर द प्रेसिडेंशियल एंड वाइस प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट्स। एम आई करेक्ट? या, यू आर राइट। So we have two election. The first direct election for the president and vice president. So this year we have three candidates, president and vice president. So the second thing, we have to elect our national assembly member. How many members in total? In total 580. 580, yeah. 580 National Assembly ke members hai. Tell me something very interesting. I am seeing these party and you know names of the people. Where is the election symbol? We have had a huge debate. We have had a huge debate over the last few months over the election symbol. Where is the election symbol of these people? Actually, we have no election symbol. We just have this is the logo of party, and then this is the candidate of National Assembly from their party. Okay. With the pictures and with the names, and also with the city belong to them. Right, right. So, भाई इन्होंने बल्ले का, छेर का, तीर का सिलसिला ही खत्म कर दिया. You guys have just made it simple for people. अच्छा, हम अंदर आ गए हैं. I really want to know why are these people waiting here? Yeah, actually they are waiting for their turn because we have called one by one. So there are two waiting room. This is the first waiting room and the second waiting room inside. Okay. So they will call one by one with the head of committee inside to cast the vote. Yeah. Okay. Harry, and the polling age is same, 18 years old? No, 17. Oh, interesting. So in Indonesia, 17 साल से ऊपर का नौजवान जो है वो वोट डाल सकता है. Is that correct? So 16 also is possible for 16, but who has already married? Who married? That's discrimination. Yeah. No, who married already in 16 also they can cast for the 14. But why? What is the reason behind this marriage clause? Because this is the mature period.
ओके मैच्योरिटी पीरियड ये नया आया है नाजरीन. वैसे इट इज़ इंटरेस्टिंग कि अगर आप 16 साल में भी वोट डाल सकते थे अगर आपकी शादी हुई हुई है, और अगर आपकी शादी नहीं हुई हुई तो फिर द एज जिस पे के बाद आप वोट डाल सकते हैं दैट इज़ 17. वी इन पाकिस्तान हैव 18 एंड देर इज़ नो क्लॉज फॉर मैरिज. मैरिड और नॉट मैरिड यू कैन वोट एट द एज ऑफ 18. अच्छा सो अब आप हमारे पीछे देखेंगे ये सारा प्रोसेस इस बड़े से हॉल में हो रहा है. सो व्हाट इज़ हैपनिंग ऑन दीज टेबल्स बिहाइंड अस. ओके यू सी दिस इज़ द कमिटी ऑल द कमिटी. सो द कमिटी विल गिव द पेपर फॉर वोटिंग फॉर ऑल द पीपल. सो द पीपल विल गो टू दैट प्लेस and then they will choose using the pins with the hole, so it mean they already choose. So after that they will go to that box to submit. This is the first box for presidential and vice president, and the second box this is for national assembly. And then same as Pakistan, so the voter also will go for the signed ink. We both are voters. मेरे साथ मौजूद हैं दो हजरात. सलाम अलैकुम. वालेकुम सलाम. वालेकुम सलाम. कहाँ से हैं आप लोग? फैसलाबाद, लाहौर से. अच्छा, और यहाँ पर आप क्या कर रहे हैं? फैसलाबाद में असल में हम यहाँ पर आए हैं, आज इनका जो है ओवरसीज़ का जो है ना वो वोट का दिन है. तो मैंने शादी की इंडोनेशिया में, तो मेरी शादी को तकरीबन 25 साल हो गए हैं. और आप बताएं अपना. मैं लाहौर से हूँ और मेरी वाइफ वोट कास्ट करने के लिए आई है इंडोनेशिया के इलेक्शन के लिए. ज़ाहिर है फैमिली में बात होती होगी कि इंडोनेशिया का भी वोटिंग डे आना है, आप लोगों का भी हमारा पाकिस्तान का गुजरा है. तो ज़्यादा टेंशन कौन से इलेक्शन की थी, इंडोनेशिया के इलेक्शन की थी या पाकिस्तान के इलेक्शन की थी? पाकिस्तान के इलेक्शन. पाकिस्तान का ऑब्वियसली पाकिस्तान के इलेक्शन. जैसे हमारे यहाँ होता है ना कि एक पार्टी का अगर यहाँ पर जुलूस निकला है तो दूसरी उसको मतलब पत्थर मारेंगे या ये करेंगे, हूटिंग करेंगे, वहाँ पर ये चीज़ नहीं है. इज्जत कर एहतराम से अपनी स्पेस देते हैं, बल्कि उनको विक्ट्री का निशान बना के देते हैं, खाक वो जिस मर्जी पार्टी से उसका ताल्लुक है. ये हमने पाकिस्तान और इंडोनेशिया में ये बड़ा डिफरेंस देखा है. हो सकता है कोई तो लड़ झगड़ रहा हो, किसी ने किसी का गिरेबान पकड़ा हो, कुछ तो होगा. कभी भी नहीं हुआ, कभी भी नहीं. और दूसरा मैंने ये चीज़ देखी है, यहाँ पे लाइक 10 कैंडिडेट हैं और अम्बेसडर जो है वो न्यूट्रल है, वो अपनी मर्जी है. बस ठीक है, ठीक है, बस ठीक है, ठीक है, न्यूट्रलिटी तक हम आ गए हैं. बस हम नाजरीन इस बात को